रेलवे स्टेशन पर कुछ यात्री ट्रेन में चढ़ने के लिए दौड़ते हुए आते हैं और उसी भागदौड़ में एक यात्री का पर्स नीचे गिर जाता है। बंदर की नजर उस पर्स पर पड़ती है। वह उसे सावधानी से उठाकर अपने पास रख लेता है। थोड़ी देर बाद एक शरारती आदमी बंदर से वह पर्स छीनने की कोशिश करता है, लेकिन बंदर उसे भगा देता है। कुछ समय बाद वही ट्रेन दोबारा स्टेशन पर लौटे और वह यात्री ट्रेन से उतरकर बंदर पास आता है। बंदर पहचान जाता है और ईमानदारी से पर्स उस यात्री के हाथ में थमा देता है। इस बंदर के लिए एक लाइक सब्सक्राइब तो बनता।